Brief introduction is like I am in this distribution field since last 19 years. I started my career in 2004, and we started learning mutual funds and distributing mutual fund product. But that was the time where we were educating people about mutual fund and how mutual fund works. So those were the days, and from those days to till date, we are learning. And so this is a process, but nowadays what we have found is a distributor role has been changed, and we feel that even the classification or the way SEBI is expecting distributor to play the role should be changed. That is, this is what I feel, because nowadays people need so much clarity, financial planning se leke kafi sari cheeze, basics cheeze jo hai, wo bhi logo ko zarurat hai. So now we are learning, and we are also doing those things since last 4 or 5 years. So currently we are managing overall assets. So far as mutual fund is concerned, is around 650 crores. And the other assets like PMS and DMAT holding is around another 150 crores. So approximately 785 crores we are managing in total. So this is what the brief. We have started from Anand, Gujarat. The city called Milk City. And from there, we have expanded to Baroda. And last year, we have expanded our wings to Ahmedabad. So we are managing from three cities right now from Gujarat. Fantastic. So let's start, because you have already been in the field for such a long time. My first question to you is, you know, what investment strategies should young professionals consider, follow to ensure that they have achieve their financial freedom and they can easily retire at the age of 40 without having to worry about income inflow? I think this is one of the biggest challenge which we see going forward, because aaj ke din mein jo young population hai, they are and overall India is young, and the population in India is also young, and they are earning good money, but with the same they don't know how to plan. तो उसमें जो स्ट्रेटेजी है वहां पे मैंने वी हैव डिजाइन अ स्ट्रेटेजी कॉल्ड सेवन मेजर इवेंट्स करके हम लोगों ने एक स्ट्रेटेजी बनाया, और उसको एजुकेट करने के लिए वी आर रनिंग अ कैंपेन कॉल्ड फाइनेंशियल हैप्पीनेस प्रोग्राम, शॉर्ट फॉर्म में उसको हम FHP बोलते हैं. सो देयर वी एजुकेट देम कि सबसे पहले कंटिंजेंसी प्लानिंग इज मोस्ट इम्पोर्टेंट. वो प्लानिंग होने के बाद एडिक्वेट लाइफ इंश्योरेंस होना चाहिए, विद द सेम एडिक्वेट हेल्थ इंश्योरेंस होना चाहिए. Not only health insurance, but adequate critical illness bhi hona chahiye. So these are few things which are definitely uncertain. But 100% agar ye secured nahi hai, then aage jaake jo bhi planning karenge, wo fail hone ke chances maximum hai. And this is what we have experienced in our 19 years tenure. So uske liye teen cheeze jo uncertain hai, usko pehle plan karte hain. And uske baad we recommend we will recommend ki aane wale time mein financially free hona hai, toh it should be their fourth priority. Adequate insurance agar ho gaya, toh chautha sabse important priority, that is of financial freedom, because the major risk which we foresee in the years to come is job achhi milegi, paisa aaj achha mil raha hai, but after 40-45 company unko rakhe nahi rakhe, that will be a big problem. Even if somebody is doing a business, कंटिन्यूस चैलेंजेस आ रही है. और पहले क्या था, वो पीरियड था, वो 7 से 10 साल का पीरियड था जहाँ पे चेंज आ रहा था. नाउ इट इज मूविंग वेरी फास्ट, तो हर 2 साल 3 साल में चेंज आ रहे हैं. एंड इफ समबडी इज डूइंग बिजनेस, ही इज नॉट एबल टू कोप अप विद दोस चेंजेस, तो भी चैलेंजेस आ जाएंगे. तो उनकी इनकम जो है वो कभी भी आफ्टर 40 कट डाउन हो सकती है, या फिर वो जॉबलेस भी हो सकते हैं. सो दे शुड प्लान इट from the very first day of their income. जहाँ से शुरू करते हैं वहीं से शुरू करना चाहिए, मतलब जैसे ही करियर शुरू होता है वहीं से they should do this planning, and this is what we always recommend. That's why we are doing this education program in colleges also. उसके बाद जो भी events है, जैसे if somebody is married, उनके बच्चे हैं, whatever, तो for child education, child marriage, all those things can be taken care. So fifth we talk about this. छठा जो इम्पोर्टेंट, वो एस्पिरेशनल गोल्स लोगों के होते हैं कि मुझे कहीं पे ट्रैवल करना, ये है वो है, तो वो सब चीजें सिक्स्थ में ले सकते हैं. सो एंड सेवेंथ इज फाइनली क्रिटिकल इलनेस, जो एडिशन हम लोग रेकमेंड करते हैं, बट वो क्रिटिकल इलनेस इसीलिए बोल रहे हैं बिकॉज नाउ डेज वी नो दैट व्हाट वी आर ईटिंग एंड व्हाट वी आर ड्रिंकिंग, तो
उसकी वजह से देर आर 100% चांसेस कि आने वाले टाइम में वॉट एवर जितना भी हम लोग हेल्थ कॉन्शियस हो रहे फिर भी द फूड विच वी ईट इज नॉट दैट मच क्लीन. सो हर एक में पेस्टिसाइड्स वो सब चीजें ज्यादा है, तो क्रिटिकल इंडस्ट्री विल डेफिनेटली हेल्प देम टू सिक्योर देयर फाइनेंसेस. सो दिस आर द फ्यू थिंग्स आई विल डेफिनेटली रेकमेंड टू द यंगस्टर्स. आपने तो बराबर से बोला है दैट यू नो पहले से ही प्लान करें, जितना जल्दी प्लान करें वही बेहतर है. लेकिन बहुत बार क्या होता है, व्हेन पीपल स्टार्ट वर्किंग देयर फर्स्ट थिंग इज दैट दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन सेविंग. आई एम श्योर यू मस्ट हैव कम अक्रॉस दैट. इट इज यस ओनली आफ्टर अ फ्यू इयर्स ऑफ मैच्योरिटी, यू नो आफ्टर अ कपल ऑफ इयर्स मे बी दे हैव सेटल्ड डाउन, दे हैव अ फैमिली, तभी वो लोग सोचते हो कि नाउ इट्स टाइम फॉर अस टू गेट सीरियस अबाउट अ फाइनेंशियल प्लानिंग. एंड कंटिंजेंसी प्लानिंग तो बहुत ही क्रिटिकल है, बिकॉज वन नेवर नोज. लाइक कोविड केम एंड मोस्ट पीपल वर कॉट अनअवेयर्स, एंड देन दे रियलाइज यू नो कोविड के लिए तो कुछ मेडिकल या कुछ भी सपोर्ट है ही नहीं, क्योंकि इट वॉज जस्ट नॉट देयर. जब ये कंटिंजेंसी प्लानिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत सारे यंग लोग जो है यू नो इन द एज ग्रुप ऑफ 25 to 30 हु हैव जस्ट गॉटन इनटू द लेबर फोर्स, दे डोंट नो एग्जैक्टली व्हाट कंटिंजेंसी प्लानिंग इज. यू नो उनको समझ में नहीं आता, दे फील दैट ओके हमारे पास लाइफ इंश्योरेंस है, हेल्थ पॉलिसी है, दैट्स अबाउट इट. या गुड, मे बी वी प्रोबब्ली हैव वन एस्पिरेशन, लाइक घर खरीदना है, कार खरीदना है, दैट्स यूजुअली द थिंग, और एन इंटरनेशनल हॉलीडे. तो आपके हिसाब से वो लोग ने लॉन्ग टर्म कंटिंजेंसी प्लानिंग कैसे करना चाहिए, सो दैट यू नो दे आर नॉट कॉट अनअवेयर. लेट मी टेक इट इन अ डिफरेंट वे. मतलब जितने भी यंगस्टर्स हैं उनके जो भी प्रायोरिटी लिस्ट है ना, उसमें से वन सर्वे भी डिड, तो मेजोरिटी को किसी को आईफोन या फिर सैमसंग ब्रांड, ये दो में से ज्यादा थी. बट दे वर प्लानिंग टू हैव एन ईएमआई ऑफ दिस टू फोन्स. जैसे ही जॉब लगती है तो ये दो में से कोई एक फोन की ईएमआई होती है. तो आई विल से दैट फोन अगर 6 महीने डिले कर सकते हैं तो डेफिनेटली कंटिन्यूसली प्लानिंग इजीली हो जाएगा. बिकॉज जितना ईएमआई वो फोन पे डालेंगे उस उतना ही पैसा अगर वो हर महीने इन्वेस्ट करना शुरू कर सेविंग करना शुरू कर देगा तो डेफिनेटली कंटिन्यूसली प्लानिंग उनका हो जाएगा एंड दैट विल रिमेन फॉर लॉन्ग टर्म. बस एक चीज ध्यान रखना है, जितना एक्सपेंस है बेसिक एक्सपेंस लाइक लिविंग एक्सपेंस, लाइफस्टाइल एक्सपेंस, लेट्स से समबडी इज अर्निंग 2 लाख रुपीज बट उसका लाइफस्टाइल एक्सपेंस 1 लाख रुपया है, तो फॉर एटलीस्ट ही शुड हैव दैट कंटिन्यूसी प्लानिंग ऑफ 1 लाख इनटू 6 मंथ्स, दैट इज 6 लाख रुपीज. तो उसका रूटीन लाइफ कहीं पर डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए. एंड टू अवॉइड दिस ईएमआई ट्रैप, ये ईएमआई ट्रैप डेफिनेटली इट इज गुड बट आफ्टर सर्टेन एज. क्योंकि पेरेंट्स भी क्या करते हैं, बच्चों को सीधा अर्निंग करेगा तो पेरेंट्स भी गाइड करेगा कि आप अभी ये घर ले लें, इतना सैलरी तो घर ले लें, यू विल गेट दिस टैक्स बेनिफिट एंड एक्स वाई जेड. बट दिस इज वन ट्रैप जहां पे बच्चों को छोटी एज में, यू मस्ट हैव हर्ड अ स्टोरी ऑफ दिस हाथी का जो बच्चा होता है वो जब छोटा होता है तो उसके पाँव में मतलब स्ट्रॉन्ग मतलब हम लोखंड की कड़ी बांध देते हैं. व्हाई वी आर डूइंग दिस, बिकॉज उसको पता है कि वो छूट सकता है और वो एफर्ट्स भी डालता है. बट जैसे जैसे वो बड़ा होता है वो छोटी सी रोप मतलब पतली सी रोप से भी वो बड़ा हाथी बना रहता है. दो द एनर्जी द स्ट्रेंथ इज मोर इन द बिगर वन बट ही विल नॉट डू. वो माइंडसेट बना लेता है कि मैं मुझे ये बांधा हुआ है तो आई विल नॉट बी एबल टू मूव. यही चीज बच्चों की लाइफ में होती है. ईएमआई ट्रैप में जब इनिशियल एज में पड़ जाते हैं तो उनके पास वो फिर एक ट्रैप बन जाएगा, उनको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो जाएगा एंड दे विल नॉट बी एबल टू मूव देमसेल्फ इजिली. या फिर किसी असेट मतलब रियल एस्टेट में पैसा डाला तो वहां से वो इतना पैसा कमाएगा नहीं, फिर भी उसको लगता है कि मेरा इन्वेस्टमेंट है. बट प्रैक्टिकली एवरीबडी शुड नो कि कितना पैसा कहाँ पे बन रहा है. लिक्विडिटी विल बी द मेजर कंसर्न. तो आई थिंक द यंगस्टर शुड कीप अवे फ्रॉम दिस ईएमआई ट्रैप. दिस इज द फर्स्ट सजेशन फ्रॉम माई साइड. एंड सेकेंड इज जो उल्टा कर दो, ईएमआई बनाना ही है तो सेविंग्स का ईएमआई पहले बना लेते हैं जिसमें कंटिन्यूसी एक अमाउंट इकट्ठा हो जाए. ओके, यू एब्सोल्युटली राइट. आई मीन ईएनआई और डेट ट्रैप तो सबको पता है, इट्स अ वेरी डेंजरस पिट टू फॉल इनटू. सो व्हाइल वी टॉक अबाउट द कंटिंजेंसी प्लानिंग व्हिच यू हैव वेरी करेक्टली हाइलाइटेड, द अदर वन इज जस्ट लाइक यू मेंशन, देयर इज अ रिक्वायरमेंट टू हैव अ कॉर्पस. नाउ कॉर्पस प्लानिंग इज आल्सो समथिंग दैट, लाइक फॉर एग्जांपल व्हेन यू आर इन योर 25s और व्हेन यू आर इन योर 30s, you at that point in time think that okay, maybe you know I'm earning let's say 1 lakh a month, so my corpus should probably be you know 40 lakhs or something, you know, that's the thing. But maybe that is not enough 10 years down the line. So how Exactly. can the young professionals you know establish their financial goals
considering the current expenses and also in a way so that they can create a corpus that will help them maintain the same lifestyle or any incremental lifestyle, you know, as they go ahead. यहाँ पे एक चीज मैं आपको शेयर करना चाहूंगा विनीता, कि नॉर्मली लोगों को कॉर्पस कैसे बिल्ड करना है उसके लिए थोड़ा फाइनेंशियल प्लानिंग जरूरी है. नाउ डेज व्हाट इज हैपनिंग कि दे पीपल आर कंसिडरिंग इवन एसआईपी एज अ प्रोडक्ट विच इज एन प्रोसेस ऑफ इन्वेस्टिंग, बट एसआईपी को भी एक प्रोडक्ट ले लेते हैं, सबने किया तो मैं कर लेता हूँ, कहीं ना कहीं मैं फिर वो लोग परचेस करेंगे, मार्केट अच्छा होगा तो बाय किया और जब बुरा होता है नेगेटिव होता है तो सेल कर देता है. दिस इज व्हाट वी आर एक्सपीरियंस बिकॉज आज सारे प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल है एंड सो मेनी प्लेटफॉर्म्स आर सेलिंग म्यूचुअल फंड्स. तो लोगों को लग रहा है कि मेरा मैं बाय कर लूंगा और आई विल क्रिएट अ वेल्थ, बट दे डोंट नो व्हाट व्हाट इज द राइट कॉर्पस. मतलब वो कॉर्पस कंटिजेंसी का भी कितना होना चाहिए, वो कॉर्पस फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए कितना होना चाहिए. देयर दे शुड हैव डिसिप्लिन वे ऑफ अप्रोच, जहाँ पे जैसे हम फिटनेस की बात करते हैं तो फिटनेस में मैंने 6 महीना 1 साल फोकस किया और मैं फिट हो गया, इज नॉट पॉसिबल. आई हैव टू बी डिसिप्लिन एंड आई हैव टू डू एक्सरसाइज रेगुलरली, आई हैव टू ट्रैक माय डाइट रेगुलरली. वो सब चीजों के लिए आपको एक कॉन्शियस एफर्ट्स डालने पड़ेंगे और उसके लिए यू देयर शुड बी सम पर्सन हु हेल्प्स यू और गाइड यू, जिसके पास आप हर 3 महीने 6 महीने में मिलते हो तो ही विल हेल्प यू कि आपका अभी वेट इतना बढ़ गया है, इतना बॉडी मास इंडेक्स बढ़ गया है, इतना फैट लेवल बढ़ गया है, तो दैट पर्सन विल हेल्प यू कि आपकी अभी डाइट कैसी पैटर्न बनानी पड़ेगी. सो दिस इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस. सिमिलरली इन केस ऑफ फाइनेंशियल प्लानिंग ऑल्सो वट वी हैव सीन इज की रिव्यू मीटिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. अगर वो जिस भी डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ काम किया है तो रिव्यू मीटिंग करते रहे, कितना कॉर्पस चाहिए, कैसे वो कॉर्पस अचीव करेंगे. क्योंकि आज जो मान लीजिए If somebody is of 25 and 40 पे financially free होना चाहते हैं और he needs 6 crores or 7 crores. जब मैं ये figure बोलता हूँ तो लोगों को लग रहा है यार ये possible ही नहीं है, I will not be able to achieve this. But ये possible कैसे हो सकता है, जब हर 6 महीने में एक बार review करेंगे, मिलते रहेंगे तो कैसा उनका growth हो रहा है, जो salary बढ़ी उसके साथ वो कैसे incremental उनका investment बढ़ा सकते हैं और वो corpus के ऊपर कैसे मतलब अचीव कर सकते हैं. तो गोल रहता है, फोकस रहता है, डिसिप्लिन रहता है, तो डेफिनेटली वो अचीव हो जाता है. बट पीपल आर नॉट टेकिंग फाइनेंशियल प्लानिंग एज अ सीरियस मैटर, जो कि जितना सीरियस जॉब है, जितना सीरियस अर्निंग है, उससे भी ज्यादा सीरियस इन्वेस्टमेंट है. सो आई थिंक देयर शुड बी अ ड्यूअल रोल प्ले, जहां पे पेरेंट्स जो आज हु आर गोइंग टू बी डिपेंडेंट ऑन देयर यंग किड्स, उनका भी रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा. क्योंकि आज तक क्या हुआ है कि पेरेंट्स वुड लाइक टू डोमिनेट किड्स, बट अभी बच्चे अपने खुद की थॉट्स के ऊपर चल रहे हैं. सो हियर देयर आर सो मेनी, मतलब न्यूज की तो भरमार है और डेटा भी बहुत सारा अवेलेबल है, बट देयर शुड बी समबडी विथ हुम ही और शी शुड कनेक्ट एंड दे शुड हैव राइट गाइडेंस. So you are right about that. I mean, they at any age, especially at a young age, when you have just started working, you need the right kind of guidance to take you in the right direction. Either they can go to their parents or they can go to their seniors in the organization maybe, and best is to go to a professional wealth management expert. Exactly. And right? With this, we are requesting to the so many corporates also, ki aapke yahan ye financial happiness program jahan pe ye basic cheeze hum log guide karte hain, ऐसे इवेंट्स कीजिए. इट इज नॉट इम्पोर्टेंट, मतलब ये मैंडेटरी भी होता है कि उनका इन्वेस्टमेंट हमारे साथ हो, बट एक चीज है उनको सही गाइडेंस मिले. एंड देयर द एएमसीज एंड पीपल लाइक अस, वी कैन वर्क टुगेदर, कोलैबोरेट टुगेदर, एंड वी कैन डू दिस फाइनेंशियल एजुकेशन प्रोग्राम कंटिन्यूअसली इन द ऑर्गेनाइजेशंस वेयर न्यू पीपल आर, यंग पीपल आर रिक्रूटेड, और उनको एक इंडक्शन का ही एक पार्ट बना दे कि उसको ये क्वालिफाई करना है. So that will help him or her to give a better life. That's a great suggestion. And then, you know, the other thing that we also noticed is that right now in the current economy and over the past few years, and I think you can probably blame COVID for it, was that, you know, pehle kaise tha, people would get into a job, they will continue in the job for a couple of years and they will move into another organization. But what we saw during COVID is that a lot of people decided to go for unconventional jobs, you know, started doing a lot of gig employment, started doing freelancing assignments. Now, how can these young people, and while it is necessary, you know, so many people just decided to give up their corporate jobs and they decided, you know, they will probably become a freelance software coder or they will become a freelance financial planner or anything like that.
it might have helped during those couple of years. Maybe, you know, further down the line, it might or not help them earn as much as they would in a conventional job. So how can young people diversify their income sources beyond these traditional 9 to 5 jobs and create multiple revenue streams, you know, which will ensure that their current and their future financial stability is taken care of? दिस इज वन ऑफ एन एक्स्ट्रॉर्डिनरी क्वेश्चन विनीता, बिकॉज इसमें एक चीज मुझे दिख रही है, लोगों को जो कन्वेंशनल जॉब थी वो छोड़ के दूसरी जॉब पे जाना पड़ा, या काम कर रहे, या कुछ लोगों ने नए वेंचर भी कर लिए. सो ट्रायल एंड एरर मेथड. पर इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या है, पीपल ऑलवेज फोकस ऑन रिटर्न्स. जब इन्वेस्टमेंट की बात आती है, लोग रिटर्न्स के ऊपर ही फोकस करते हैं, जबकि पैसा बनता है वो टाइम से बनता है. सो लाइफ में जब वो ट्रायल एंड एरर करते हैं, नई चीजें करते हैं, तो 3 साल, 5 साल, 6 साल, 7 साल कहाँ चले जाते हैं पता नहीं होता है. अब देयर आर आई हैव सीन बोथ काइंड ऑफ पीपल, जो कन्वेंशनल वे में थे और उनके पास एक इन्वेस्टमेंट का एक प्रोसेस बन गया था और वो कंटिन्यूअस थे. एंड आई हैव सीन पीपल हु हैव डन देयर वेंचर्स आल्सो. पर उन्होंने, जिन लोगों ने उनके इन्वेस्टमेंट की पैटर्न को या डिसिप्लिन को ब्रेक नहीं किया, वॉट एवर, उन्होंने क्या डिसाइड किया था कि लेट्स से इफ ही इज डूइंग 20,000 SIP फॉर हिज फाइनेंशियल फ्रीडम, तो वो 20,000 वाज एडेड इन हिज लाइफस्टाइल एक्सपेंसेस. तो जो ये बेसिक एक्सपेंस है उसके अंदर उसने ऐड कर दिया था, लाइक एन ईएमआई. तो उसका फायदा क्या हुआ, आफ्टर 5 इयर्स, 6 इयर्स, 7 इयर्स, उनके पास एक बैकबोन था, लेट्स से 50 लैक्स का या 80 लैक्स का बैकबोन था, विच इज देयर. तो वो ही वॉज एबल टू टेक रिस्क, मतलब इन अ वेरी बेटर वे. और उसकी वजह से जो वो रिस्क लेते हैं, इवन इफ ही और शी हैज स्टार्टेड वेंचर, वहां पे जो रिस्क लेते हैं दे आर अर्निंग बेटर, और उनके सक्सेसफुल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं बिकॉज ऑफ दिस बैकबोन क्रिएटेड. तो एक एक चीज होता है कि आप फियरलेस होके किसी वेंचर में काम करोगे, शायद आपको 6 महीने, 1 साल पैसा नहीं मिलेगा, फिर भी यू आर एबल टू सस्टेन योर सेल्फ, तो डेफिनेटली यू विल डू बेटर इन बिजनेस ऑल्सो. तो ये अगर फियरलेस आगे बढ़ना है, इधर इट इज जॉब और बिजनेस, पर आगे अगर फियरलेस बढ़ना है ना, तो देर शुड बी जिसको हम बोलते हैं बैकएंड एकदम स्ट्रांग होना चाहिए. तो बैकअप बोलते हैं हम गुजराती में. व्हेन वी वेर इन कॉलेज तो फ्रेंड सर्कल का एक बैकअप होता है, और उसकी वजह से किसी को भी प्रपोजल देना है ना तो टेंशन नहीं होता है, दे सकते हैं, किसी के भाई का डर नहीं होता है. तो वही चीज फाइनेंशियल प्लानिंग अगर होता है तो आप बैकअप कर सकते हो, और उसकी वजह से आपका सक्सेसफुल होने के चांसेस बहुत ही हायर हो जाते हैं. सो फाइनेंशियल प्लानिंग इज नॉट ओनली फॉर हिम फॉर फ्यूचर, बट इन बिटवीन ऑल्सो ये चीजें बहुत हेल्प करेगी Okay, जब अच्छा so my पर्पज के. final question to you is, I mean, you covered most of it, but my final question is, you know, आपने बताया था कि अबाउट रिस्क एपेटाइट. नाउ टिपिकली अ रिस्क एपेटाइट जो होता है, अगेन, यू नो, देयर आर पीपल हु माइट बी वेरी कन्वेंशनल, हु वुड रादर गो फॉर अ वेरी ट्रेडिशनल, हु हैव अ वेरी ट्रेडिशनल आउटलुक. बट इट हैज बीन नोटिस दैट योर रिस्क एपेटाइट आल्सो इवॉल्व्स एज यू ग्रो इन योर प्रोफेशनल लाइफ, राइट? बिकॉज़ इफ यू स्टार्टिंग विद अ सैलरी ऑफ लेट्स से 20,000, यू फील लाइक नहीं, एफडी में डालते हैं, एसआईपी में डालते हैं, दैट्स अ सेफर थिंग बिकॉज़ आई डोंट नो हाउ मच आई विल अर्न इन द फ्यूचर. बट एज यू प्रोग्रेस एंड यू स्केल, यू नो, ग्रो अप द कॉर्पोरेट लैडर, आपका रिस्क एपेटाइट भी बढ़ जाता है. एंड इन सच अ सिचुएशन, हाउ कैन दीज प्रोफेशनल्स आइडेंटिफाई द बेस्ट फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स दैट दे शुड इन्वेस्ट इन बेसिस ऑन हाउ देयर फाइनेंशियल कैपेबिलिटीज आल्सो इवॉल्व? Here, Vinita, my answer is very simple. Risk appetite comes when you know your why very clear. मतलब मैं I am work for what purpose I am doing this investment or saving. अगर वो मुझे पता होता है ना, तो risk appetite का problem नहीं आएगा. So let's say risk appetite is something, जैसे you आपने भी कई कई जगह पे travel किया होगा, तो आपको यहाँ से US जाना है, और आप देखोगे तो हाईएस्ट एक्सीडेंट जो होता है ना, वो कौन से रोड पे होता है या एयर पे होता है, सबसे ज्यादा एक्सीडेंट कौन से है, राइट? Absolutely, it usually is when you're traveling and air pay, बट right? अब मुझे पता है कि एयर के एक्सीडेंट के होने के चांसेस ज्यादा है, फिर भी इफ आई वांट टू ट्रैवल फ्रॉम इंडिया टू US, तो मेरा रिस्क कैपिटल कितना भी हो, मुझे पता है कि मुझे US जाना है, तो आई हैव टू गो बाय एयर ओनली, मुझे फ्लाइट पकड़नी पड़ेगी. अब ये प्रॉब्लम कहाँ पे आएगा, रिस्क कैपिटाइट का मतलब, इफ अ यंग पर्सन इज प्लानिंग फॉर हिज रिटायरमेंट, तो उसको कुछ भी नहीं सोचे बिना ही हैज टू बी इन इक्विटी विद, वो रिस्क कैपिटाइट में आएगा ही नहीं, बिकॉज ही इज प्लानिंग फॉर नेक्स्ट 20, 25, 30 इयर्स.
अब अगर वो नहीं प्लान करता है इक्विटी में तो वो रिस्की हो जाएगा। अगर वो फिक्स डिपॉजिट से प्लानिंग करना शुरू करेगा तो डेफिनेटली इट विल बी रिस्की, बिकॉज इकोनॉमी जिस पेस से आगे बढ़ेगी उस पेस से आपका इन्वेस्टमेंट नहीं बढ़ेगा, और वो अगर नहीं बढ़ा तो महंगाई की जितना भी हमको रिटर्न नहीं आएगा, तो वापिस वो इंस्टेड ऑफ प्रिजर्विंग वेल्थ वो गरीब बन जाएगा। तो उस अगर उसको पैसा बनाना है, वेल्थी बनना है और गोल अचीव करना है लॉन्गर ड्यूरेशन में, तो ही हैज टू बी इन इक्विटी ओनली। बट यहाँ पे कंफ्यूजन कब आएगा, व्हेन इट इज अ शॉर्टर पीरियड और मीडियम टर्म पीरियड। सो लेट्स से आई एम इन बड़ौदा और आनंद एंड आई वॉन्ट टू ट्रेवल टू मुंबई, तो उस वक्त मेरे पास ऑप्शन रहेंगे कि आई कैन गो बाई ट्रेन, आई कैन गो बाई कार, आई कैन गो बाई फ्लाइट। इट डिपेंड्स ऑन माई टाइम, इट डिपेंड्स ऑन माई कितना मेरे पास इन्वेस्टमेंट का कॉर्पस है, और इट डिपेंड्स ऑन माई रिस्क कैपिटाइट। तो यहाँ पे रिस्क कैपिटाइट डेफिनेटली काम करता है। तो ये मीडियम टर्म का जो प्लानिंग है उनका 3 से 5 साल का, देयर ही और शी हैज टू टेक केयर ऑफ हिज रिस्क कैपिटाइट, और वहां पे भी इन्फ्लेशन को ध्यान में लेके ही डिसीजन लेना है। बिकॉज आप कुछ भी करोगे, आप इन FD करोगे या लोन लोगे, कहीं ना कहीं जहां पे भी पैसा सबसे ज्यादा कौन बनाता है, बैंक बनाती है, और बैंक से ज्यादा कौन बनाता है, जिसने बैंक में इन्वेस्ट किया है। आइडियली यू शुड अंडरस्टैंड दिस बेसिक थिंग्स, बिकॉज इकोनॉमी में आज आप देखोगे तो आप तो चाहते नहीं चाहते दिन में 500 से 700 कंपनी को बिजनेस दे रहे हो। अब ये 700 कंपनीज तो ग्रो हो ही रही है, आप भले ही अपना पैसा FD में रखो, बट वो 700 कंपनी तो ग्रो हो ही रही है। सो करेक्ट, नाउ इट इज अप टू हिम, उसको किस तरीके से ग्रोथ चाहिए। ओके, व्हिच इज फाइन. सो आई एम डन विद ऑल माय क्वेश्चंस. इज देयर अ फाइनल थिंग दैट यू वुड लाइक टू टेल एनी ऑफ द यंग प्रोफेशनल्स आउट देयर? यू कवर्ड सो मोस्ट ऑफ इट, बट टू सम सम. एक चीज मैं डेफिनेटली यंग प्रोफेशनल को बोलूंगा, क्योंकि वॉरेन बफेट साहब भी बोलते हैं कि मैं लकी था कि मैं US में जन्मू और इसी की वजह से मैं पैसे वाला बने। सो द यंग पीपल हु आर इन इंडिया, दे आर लकी कि वो इंडिया में बॉर्न हुए हैं, और आने वाले जो 20 25 30 साल है, जहाँ पे वेल्थ क्रिएशन मतलब क्रेजी होने वाला है। एंड इनफैक्ट दोज पीपल, वी ऑल आर लकी दैट वी आर इन इंडिया। एंड ये टाइम पे अगर इंडिया पे डाउट किया तो 100% दे हैव टू डाउट देमसेल्फ। दे हैव राइट, ऑल राइट टू डाउट देमसेल्फ, बट दे डोंट हैव एनी राइट टू डाउट ऑन भारत या फिर इंडिया। सो डोंट डाउट ऑन इंडिया, बी बुलिश, एंड डेफिनेटली पैसा तो इंडिया पे ही बनने वाला है। तो आने वाले टाइम में अगर आप चाहते हो कि आपको देश छोड़ के ना जाना पड़े और किसी की गुलामी ना करनी पड़े, तो स्टार्ट योर प्लानिंग फ्रॉम टुडे इटसेल्फ। So thank you so much for your time. I think you've covered the entire scenario about कैसे लोगों ने youngsters ने अपना financial mapping करना चाहिए in a very simple to understand way without complicating the issue. So thank you so much for your time. That's great. Thank you so much. Thank you so much, Vinita, and thank you so much to entire Outlook Group and ICICI Mutual Fund for giving me this opportunity. Thank Our you so pleasure. much. Thank you.